नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं सर्दियां आ चुकी है और सर्दियों के मौसम में हमारा इम्यून सिस्टम और मेटाबॉलिज्म बहुत ही तेज़ हो जाता है और इसकी वजह से हमारी डाइजेस्टिंग जो कैपेसिटी है वो भी बढ़ जाती है। हमारी पाचन शक्ति जो है वो बढ़ जाती है। इस वजह से क्या होता है कि हम अधिक खाना खा सकते हैं, हमारे डाइट भी बढ़ जाती है और हमें जो सर्दी लगती है इसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा वस्त्र पहनते हैं। तो इन चीज़ों के अलावा हम फिर भी कुछ संक्रमित बीमारियों की चपेट में आ सकते हैं, जैसे जुकाम हो गया, खांसी है या निमोनिया है या साइनस है। इस प्रकार सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम से बचने के लिए मैं आपको आज 5 प्रकार के प्राणायाम बताऊंगा और कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे बताऊंगा, जिसकी वजह से आप अपने आप को पूरी तरीके से इन सर्दियों में स्वस्थ रख सकेंगे और अपने स्वास्थ्य को बिल्कुल निरोग बना सकेंगे। दोस्तों, पहला प्राणायाम है सूर्यभेदी प्राणायाम। सूर्यभेदी प्राणायाम के अंदर हम दाईं नासिका से श्वास को पूरक करते हैं और बाईं नासिका से बाहर निकालते हैं। दाईं नासिका से इसलिए लेते हैं क्योंकि दाईं नासिका सूर्य स्वर होता है। सूर्य स्वर का अर्थ है कि हमें इस नासिका से श्वास लेने पर गर्मी मिलती है शरीर में। तो दोस्तों, इसके अंदर हमें दाईं नासिका से पूरक करना है और बाईं नासिका से रेचक करना है। तो इस प्राणायाम को हम 10 से 20 बार करें तो यह हमारे शरीर में गर्मी प्रदान करता है। और दोस्तों, अगला जो प्राणायाम है वह है सूर्य भस्त्रिका प्राणायाम। सूर्य भस्त्रिका प्राणायाम के अंदर हमें श्वास को बाईं नासिका से बाहर निकालना होता है और दाईं नासिका से पूरक करना होता है। तो इसमें जो पूरक करने की जो और रेचक करने की जो प्रक्रिया है वह इस प्रकार है कि हमें 8 बार हमारे सूर्य स्वर से अर्थात इस नासिका से 8 बार पूरक और 8 बार रेचक करना है। इस नासिका को इस प्रकार बंद करना है और 8 बार पूरक और 8 बार रेचक इसी नासिका से करना है और 9वीं बार इसी नासिका से पूरक करते हुए इस नासिका से रेचक करते हैं। तो यह जो प्राणायाम है वह हो जाता है सूर्य भस्त्रिका प्राणायाम। सूर्य भस्त्रिका प्राणायाम से भी हमारे शरीर के अंदर बहुत ही गर्मी उत्पन्न होती है और हमें सर्दी से सुरक्षा मिलती है और सर्दी से होने वाले रोगों से भी हमें सुरक्षा मिलती है। और दोस्तों, अगला प्राणायाम है नाड़ी शोधन प्राणायाम। नाड़ी शोधन प्राणायाम के द्वारा हम अपनी नासिका जो श्लेष्मा झिल्ली है वह सर्दी की जो संक्रमित बीमारियों की वजह से फूल जाती है और हम सांस लेने में दिक्कत होती है। तो इस प्रक्रिया के द्वारा हम उस श्लेष्मा झिल्ली को शिथिल करते हैं और उसको सही करते हैं और अपनी नासिका को बिल्कुल साफ करते हैं, जिससे हमारे सांस लेने की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। तो नाड़ी शोधन प्राणायाम के अंदर हमें क्या करना होता है कि जो दाईं नासिका है उससे हम श्वास को बाहर फेंकते हैं और फिर दाईं नासिका से ही वापस श्वास को अंदर लेते हैं अर्थात पूरक करते हैं। बाईं नासिका से श्वास को लेते हैं और दाईं नासिका से निकालते हैं और दाईं नासिका से लेते हैं और बाईं नासिका से निकालते हैं। इस प्रकार पूरक और रेचक की प्रक्रिया होती है। इसमें बिल्कुल भी कुंभक नहीं किया जाता है, ना ही बाह्य कुंभक किया जाता है, ना ही आंतरिक कुंभक किया जाता है। बिल्कुल पूरक और रेचक की प्रक्रिया ही चलती रहती है, जिसमें हमें दाईं नासिका से श्वास को अंदर लेना होता है, बाईं नासिका से निकालना होता है, फिर बाईं नासिका से लेना होता है और दाईं नासिका से निकालना होता है। यह नाड़ी शोधन प्राणायाम होता है। इस प्राणायाम को भी हमें 10 से 20 बार करना चाहिए या कम से कम 5 मिनट जरूर करना चाहिए, जिससे हमारा स्वास्थ्य बिल्कुल सही रहेगा सर्दियों के अंदर। और दोस्तों, फिर आता है अगला प्राणायाम अनुलोम विलोम प्राणायाम। इस प्राणायाम के बारे में आप जानते ही होंगे दोस्तों कि इस प्राणायाम के द्वारा हम अपने स्वास्थ्य को बिल्कुल निरोग बना सकते हैं और हमारे शरीर के अंदर बहुत ही ऊर्जा को उत्पन्न कर सकते हैं। दोस्तों, अनुलोम विलोम प्राणायाम जो है हमारी इड़ा और पिंगला नाड़ी दोनों नाड़ियां जो है उनको संतुलित करने के लिए किया जाता है और इस प्राणायाम के द्वारा हम अपने शरीर के पूरे टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं और अपनी ऊर्जा को बहुत बढ़ा सकते हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम इस प्रकार किया जाता है। इसमें हमें दाईं नासिका से श्वास लिया जाता है और फेफड़ों में पूरी तरीके से भरा जाता है, फिर बाईं नासिका से उसे बाहर निकाला जाता है और फिर बाईं नासिका से ही श्वास लिया जाता है और दाईं नासिका से वापस निकाला जाता है। तो इस प्रकार यह एक प्राणायाम पूर्ण होता है। और दोस्तों, इसमें इसी प्रकार वापस उसी दाईं नासिका से श्वास लेते हैं, बाईं नासिका से निकालते हैं, फिर बाईं नासिका से लेते हैं और दाईं नासिका से बाहर निकालते हैं। जैसे कि हम इस नासिका से श्वास ले रहे हैं तो हमें बाईं नासिका से वापस निकालना होता है। वापस बाईं नासिका से हमें श्वास लेना है और दाईं नासिका से वापस निकालते हैं। तो इस प्रकार
यह एक चक्र पूरा होता है। तो इस प्रकार हमें यह प्राणायाम कम से कम 10 से 15 मिनट जरूर करना चाहिए और इस प्राणायाम को करने से हमारा स्वास्थ्य बिल्कुल ही निरोग हो सकता है और हम अनेक बीमारियों से मुक्त हो सकते हैं। ये वैसे अगर इस प्राणायाम को अभ्यास के द्वारा हम 500 बार तक करते हैं तो बताया गया है योग सूत्र के अंदर कि हमारी कुंडलिनी जागरण होने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। तो दोस्तों इतना नहीं करें तो भी आप 5 मिनट जरूर करें, तो इससे आपको बहुत ही लाभ प्राप्त होगा। और दोस्तों अगला जो प्राणायाम है वह है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम के अंदर हमें अपनी कंठ को थोड़ा सा टाइट करते हुए अपनी नासिका से श्वास लेते हैं तो कुछ आवाज करते हुए उस श्वास को अंदर लेना होता है और उसके द्वारा हम अपने स्वास्थ्य को और अपने शरीर को गर्म करते हैं, जिससे हमारा स्वास्थ्य बिल्कुल निरोग रहता है और हमें सर्दी से निजात मिलता है। दोस्तों उज्जाई प्राणायाम का एक और बहुत ही बढ़िया लाभ होता है, वह है हमारे थायराइड की जो प्रॉब्लम होती है गले में वो दूर हो जाती है। थायराइड की प्रॉब्लम की वजह से हमारे शरीर को जो पौष्टिक तत्व मिलते हैं वो एब्जॉर्ब नहीं होते हैं और इसकी वजह से हम कितना भी कसरत करें या कोई भी वर्कआउट करें या कुछ भी कर लें, चाहे अच्छी से अच्छी डाइट ले लें, लेकिन हमारी शरीर की जो है विकास नहीं होता है, हमारी बॉडी नहीं बनती है। लोग कहते हैं हम पतले हैं तो पतले ही रहेंगे, क्या हो रहा है, हमारा राड ऐसा ही है तो हमारी जो है बॉडी नहीं बन रही है। तो उसकी वजह यह होती है कि हमारा थायराइड की प्रॉब्लम होती है। इसकी वजह से हमारा कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज या ऐसे जो मिनरल और विटामिन्स हैं वो एब्जॉर्ब नहीं होते हैं। तो हमें थायराइड की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इस प्राणायाम को कम से कम 20 से 25 बार रोजाना करें तो आपको बहुत ही लाभ होगा। इस प्राणायाम को करने की विधि जो है, इसमें हम कंठ के द्वारा आवाज करते हुए श्वास को अंदर लेते हैं और गर्दन को नीचे झुका के कुंभक करते हैं और कुछ समय बाद फिर हमें अपनी बाई नासिका से उसको बाहर निकाला जाता है, रेचक किया जाता है। तो इस प्रकार यह प्राणायाम होता है। तो दोस्तों इस प्रकार यह प्राणायाम, 5 प्राणायाम किए जाते हैं। फिर दोस्तों आगे आता है हमारे आयुर्वेदिक नुस्खे। दोस्तों तुलसी, एलोवेरा, गिलोय, कपूर और आंवला, ये जो कुछ चीज़ें हैं, जैसे और अदरक भी है, काली मिर्च है, लौंग है, ये जो चीज़ें हैं ये हमारे शरीर में गर्मी उत्पन्न करते हैं। तो इनका सही तरीके से उपयोग करें अपनी जीवन शैली में, तो सर्दियों के अंदर हमें अपनी सुरक्षा करने में सहायता मिलेगी। हमें जो एलोवेरा है, जिसे हम ग्वार फाटा भी कहते हैं, तो एलोवेरा का जूस आप सुबह पी सकते हैं 1 कप के बराबर। तो 1 कप आप जूस पियेंगे, उससे आपकी इम्यून सिस्टम में वृद्धि होती है, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और हमें सर्दी के मौसम में होने वाली जो संक्रमित बीमारियां हैं उनसे बचाव होता है। और दोस्तों गिलोय जो है, गिलोय का जूस भी इसी प्रकार पीने से हमें अनेक बीमारियों से मुक्ति मिलती है और हमारे इम्यून सिस्टम में बहुत वृद्धि होती है। और दोस्तों अगला जो है वह है तुलसी, काली मिर्च, सौंठ और लौंग, और इनसे बने हुए खाड़े को अगर आप उपयोग करते हैं तो आपको सर्दी जुकाम में बहुत ही अच्छी राहत मिलती है।